इसको मैं जलाऊंगा और यहाँ पे ये देखें, तो ये अभी इसकी एलईडी भी ऑन हो चुकी है और जो बजर स्मोक डिटेक्टर जो है ये कंप्लीट हो चुका है। इसमें ये एक बज़र लगा हुआ है और एक एलईडी है जो हमें अलार्म करेंगे कि जो है स्मोक वो डिटेक्ट हुआ है। ठीक है, तो इसको अभी हम टेस्ट करते हैं। ये मेरे पास है माचिस है, इसको मैं जलाऊंगा और यहाँ पे ये देखें, तो ये अभी इसकी एलईडी भी ऑन हो चुकी है और जो बज़र है इसकी आवाज़ भी आपको सुनाई दे रही होगी।